देखो चीन के लोग इन सूखी लकड़ियों को रेगिस्तान में क्यों लगा रहे हैं, जिसके लिए ये लोग एक मशीन की मदद लेते हैं जो इन लकड़ियों को मिट्टी में गहराई तक दबा देती है और ऊपर से उनमें पानी भी डालती है। तो आखिर रेगिस्तान में ऐसा क्यों किया जा रहा है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, ये सूखी दिखने वाली लकड़ियाँ कुछ ही दिनों में हरी भरी हो जाती हैं। इनको बहुत ही कम पानी की जरूरत होती है, इसीलिए ये रेगिस्तान में भी आसानी से सर्वाइव कर पाती है। चाइना इनकी मदद से रेगिस्तान को हरा भरा जंगल बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि रेगिस्तान की वजह से चाइना के शहरों में मिट्टी के तूफान आते हैं, जिसकी वजह से लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे सांस की दिक्कतें और कम विजिबिलिटी।